तो हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं इनविंसिबल 1। तो दोस्तों, दिवाली के सीज़न की बेस्ट साउंड कॉर गन जो आप सबको बहुत पसंद है, वर्ल्ड वॉर, अब ये प्यारे गोल्डन कलर में भी आ चुकी है। आप देख सकते हैं कितनी बेहतरीन गोल्ड प्लेटिंग है, चमकती है पूरी। साथ में आपको 2 बॉक्स साउंड कॉर के मिलेंगे, ऐसे कुछ इसका फंक्शन है, ये देखिए। एंड लेदर का कवर भी मिलेगा। एंड आप देख सकते हैं कितनी स्मूथ चलती है। एक बार फिर से चला के दिखाइए, ये देखिए। ऐसे आप चलाएंगे, कॉर्क आगे लगाएंगे एंड ये चल जाएगा। बहुत ही मस्त पीस है। एंड इसमें ब्लैक ग्रिप आती है एंड ये डोरी भी मिलेगी आपको साथ में। थैंक यू।